अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, मैं उस्मान इमरान। तो आप लोग देख रहे हैं उस्मान इमरान बर्ड्स ब्लॉग। तो आज हम फिर से मौजूद है लैक्टोबस बर्ड्स मार्केट में। तो वीडियो को पूरा देखिएगा, मज़ा आएगा आपको। तो शुरू करते हैं अपना ब्लॉग। अंकल अंकल क्या नाम है आपका? तो अंकल क्या क्या लेके आए हैं आप? लेकर आया हूँ लेडी गोल्डन, लोटिनो और कॉमन है। कॉमन के पट्टे भी हैं, लेडी गोल्डन के भी पट्टे हैं। लेडी गोल्डन जो है कॉमन ये 14,000 रुपये आपके बस के लिए 13,500 रुपये का हो जाएगा, ठीक है। और जो है ना इसके अंदर लोटिनो लेडी गोल्डन है, ये 18,000 के आपके बस के लिए 17,000 का हो जाएगा। और इसके पट्टे जो है गोल्डन लोटिनो के 11,000 के आपके बस के लिए 10,000 रुपये हो जाएंगे। और इसी के अंदर कॉमन के जो पट्टे हैं, कॉमन के पट्टे 8,500 रुपये के आपके बस के लिए फाइनल 8,000 रुपये का सही है। बैंक लाइव है इसमें 800 रुपये का ब्लैक वाला। और इसके अंदर जो वाइट बैंक लाइव है ये 1,000 रुपये का। अगर किसी भाई को जो भी आपका वीवर्स हो, अगर खाली मेल चाहिए तो कॉमन में 6,000 का मिलेगा, फीमेल चाहिए तो फीमेल 9,000 रुपये की मिलेगी। तो कॉन्टेक्ट नंबर शेयर करते हैं अपना। कॉन्टेक्ट नंबर है 031025733032। लोकेशन है कोरंगी क्रॉसिंग। नाम मेरा मोहम्मद अदील है। हाँ, किसी भाई को एक कॉकटेल है, ये हैंड टाइम कॉकटेल है मेरे पास। ये हैंड टाइम कॉकटेल है, और बच्चों के लिए मांगते हैं ना शॉप में ये हैंड टाइम कॉकटेल हो। ये 3,500 रुपये का दाना है, ये हमारे हाथ से तैयार किए हुए होते हैं। ये आपकी बस के लिए 3,000 रुपये वाले। तो अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम अंकल। वालेकुम अस्सलाम। अंकल क्या हाल है? बस अल्लाह करम, दुआएं चाहिए फर्स्ट क्लास। तो अंकल क्या नाम है आपका? सैयद कामरान अली। अंकल क्या क्या लेके आए हैं दिखाएं? लेकर आए जावा लेकर आए हैं। इसमें ये फ़ोन जावा है। सबसे पहले इससे स्टार्ट करते हैं। फ़ोन जावा है, फ़ोन जावा का जोड़ा है 20,000 रुपये का जोड़ा। ये पड़ा हुआ है ओपल वाइट, ओपल का जोड़े हैं, 2 जोड़े पड़े हैं ओपल के। ये पड़ेगा 16,000 रुपये का जोड़ा, ओपल का 16,000 रुपये का जोड़ा। उसके बाद ये पड़े हुए हैं वाइट के जोड़े पड़े हुए हैं। ये हैं तकरीबन 5.5 महीने के हैं। ये पड़ेगा 5,000 रुपये का जोड़ा। ये 5.5 महीने के हैं, 5,000 रुपये का जोड़ा। मेरा नाम है सैयद कामरान अली। फ़ोन नंबर है 03009246 दूसरा नंबर है 032324286295। ये मेरा कार्ड है। और एक ऑफ़र और दूंगा, जो लोग मेरे से बर्ड्स लेंगे उनके जितने भी बच्चे निकलेंगे, जो भी बच्चे निकलेंगे वो ख़रीदार में हों। जो भी रेट मार्केट के चलूँगा मैं, अगर ऊपर जा रहा हूँ तो ऊपर के रेट खरीदूँगा, और अगर कम होंगे तो कम के रेट खरीदूँगा। जितने बच्चे निकलेंगे मैं लेता हूँ। अस्सलाम वालेकुम। ओके, अस्सलाम वालेकुम अंकल। वालेकुम अस्सलाम। अंकल क्या नाम है आपका? इकबाल भाई। तो क्या क्या लेके आए हैं, क्या लेके आए हैं ये बताएं? ऑल लेकर आया हूँ, कटरोड है मेरे पास, गंगाइल है, ऑरेंज का एक पट्टा है। तो उनके प्राइस बताएं। ऑल जो है ये 7,500 रुपये की मेल फीमेल कन्फर्म पेयर है। कटरोड ये वाली कटरोड 3,500 का एग्जाम है मेल है। बेंगलाई 1,200 रुपये की है, वाइट मेल फीमेल कन्फर्म। और बाकी यही ऑरेंज है, ये 3,500 का फुल ऑरेंज का पट्टा है। तो नाम और कॉन्टेक्ट नंबर शेयर करते हैं अपना। 0321334805। वालेकुम सलमान भाई, क्या हाल है? ठीक ठाक, अल्लाह का शुक्र है। तो दिखाएं हमारे व्यूअर्स को क्या क्या लेके आए आज। आज लेकर 5,000 पट्टे लेके आए, ठीक है। 10,000 रुपये बढ़ेगा, देंगे 19,000 रुपये का जोड़ा। बेंगलाइज 700, वाइट यूरो 3,000, कॉमन यूरो 2,000 और रेड है बेंगलाइज 10,000। ऊपर टॉप 1,200, कॉमन टॉप 500। यहाँ जाओ जावा है रेड है, ये 18,000 रुपये। बीच मोडिशन ऊपर में नीचे फीमेल 2,000 रुपये जोड़ा। तो कॉन्टेक्ट नंबर शेयर करते हैं अपना। मेरा कॉन्टैक्ट नंबर है 0313273751। नाम सलमान मुस्लिम खतीब हॉस्पिटल। अस्सलाम वालेकुम भाई। क्या हाल चाल है? मैं ठीक हूँ, आप कैसे हैं? ठीक ठाक। तो दिखा दें क्या क्या लेके आए हैं आज हमारे व्यूअर्स को। चावल देखो, ये रेडी टू पीरियड है, पट्टों से अभी जवान हुआ है, रेडी टू पीरियड है, पेयर लगा हुआ है। ये 7,000 रुपये मांग रहा हूँ, ठीक है। इसके बाद आ जाए यहाँ
डच का पेयर है इसके अंदर CFW में 16,000 रुपये। डबल ऑरेंज ट्रिपल फैक्टर का मेल डबल ऑरेंज की फ़ीमेल के साथ 8,000 रुपये। फुल ऑरेंज की फ़ीमेल के साथ 12,000 रुपये। और ट्रिपल ब्लैक जो है वो ऑरेंज में ये भी 8,000 रुपये। ये 40% डिस्काउंट दिए इसमें आ जाए तो ये इसके अंदर ट्रिपल ब्लैक है, डबल ऑरेंज है, ब्लैक फेस ब्लैक ब्रेस्टेड है, डबल ऑरेंज है, क्या नाम है, ये सारे हैं। तो ये आपको मिल जाएंगे 8,000 रुपये 40% डिस्काउंट के साथ। ठीक है, इसमें आ जाए यूरो है, यूरो आपको 2500 रुपये है। कॉमन रेंगलाइज है 800 रुपये है। डब है 600 रुपये है। ठीक है जी। इसके बाद इसमें आ जाए ये आपको मिल जाएगा 800 रुपये जोड़ा। इसके बाद सबसे नीचे है कॉमन 500 रुपये जोड़ा। ठीक है जी। तो कांटेक्ट नंबर शेयर करते हैं अपना। मेरा नंबर है 0333412367। लोकेशन मेरी सरजानी है। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम। क्या नाम है आपका? मुजम्मिल भाई, क्या क्या लेके आए हैं? जावा की वैरायटी है। कौन जावा से स्टार्ट करते हैं 38,000 रुपये का जोड़ा है फाउंड का। सही है भाई। इसके बाद वाइट का कहते हैं, वाइट का आपके व्यूअर्स को दे देंगे 8,500 रुपये का। गिरे दे देंगे ये गिरे वाइट है 6,500 रुपये का। सिल्वर 9,000 रुपये का। इसी के नीचे पट्टे हैं वाइट के, गिरे के और सिल्वर के। सिल्वर के पट्टे देंगे 5,500 रुपये का। वाइट का पट्टा देंगे 5,000 रुपये का। गिरे 2,500 रुपये। तो ये नंबर है 0323299830। तो कॉन्टेक्ट वो लोकेशन लालू के। अस्सलाम वालेकुम रऊफ भाई। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाह। रऊफ भाई क्या हाल है? मैं ठीक हूँ उस्मान, आप सुनाइए। तो मैं भी ठीक हूँ। तो रऊफ भाई क्या क्या लेके आए हैं? दिखाएं। यार काफ़ी चीज़ें लाए हुए होते हैं हर इतवार आपके संडे व्यूवर्स के लिए संडे मार्केट में। तो फिंचेस लेकर आए हैं। फिंचेस में ये ऑरेंज की वर्किंग के हवाले से ऊपर मेल मौजूद है मेरे पास, फैंसी फ्लोरिडा NG वगैरह में, डच लाइन वगैरह में। और यहाँ ब्लैक सीरीज़ के मेल मौजूद है मेरे पास, डबल फैक्टर, ट्रिपल फैक्टर और सिंगल फैक्टर। और यहाँ इन्हीं से रिलेटेड इनकी फीमेल्स मौजूद है मेरे पास। यहाँ जो हम डिमांड कर रहे हैं 1,500 रुपये से लेकर तकरीबन 4,500 रुपये हम पेयर की डिमांड कर रहे हैं। यहाँ आप आएंगे तो मेरे पास ये ब्लैक ब्रेस्टेड मौजूद है, पर ब्लैक ब्रेस्टेड के मेल नीचे ब्लैक ब्रेस्टेड की फीमेल्स मौजूद हैं। यहाँ जो प्राइस कोड कर रहे हैं वो 1,500 रुपये हम कोड कर रहे हैं। बराबर में आप जाएंगे तो हमारे पास कॉमन ज़ेब्रा फिंचेस है। कॉमन ज़ेब्रा फिंचेस में जो है हमारे पास मेल है और नीचे फीमेल्स है। इसकी जो हम डिमांड कर रहे हैं वो 650 रुपये कह रहे हैं। इसके साथ ही हमारे पास वाइट बैंगलाइज है। वाइट बैंगलाइज की जो हम डिमांड कर रहे हैं वो 1,000 रुपये पेयर की डिमांड कर रहे हैं। उसके अलावा इसी में एक यूरो का पेयर बैठा हुआ है, यूरो की हम डिमांड कर रहे हैं 3,000 रुपये। 3,000 रुपये हम कह रहे हैं। बाकी इसके अलावा आपको यहाँ मेरे पास लपर्स दिखेंगे। लपर्स में मेरे पास यहाँ पे आपको लुटीनो दिखेंगे। रेडी टू ब्रीड है माशाल्लाह से, फर्स्ट ब्रीड वाले हैं। कौन जावा है? लुटीनो की हम डिमांड कर रहे हैं 4,700 रुपये की डिमांड कर रहे हैं। डब का क्या जोड़ा भाई? 700 रुपये। 700 और इसके अलावा यहाँ पे आपको ब्लू फिशरीज दिखेंगे। ब्लू फिशरीज की जो हम डिमांड कर रहे हैं वो 5,500 रुपये डिमांड कर रहे हैं। इसके अलावा यहाँ कॉमन ऑस्ट्रेलियन है। कॉमन ऑस्ट्रेलियन की जो डिमांड कर रहे हैं वो 800 रुपये कह रहे हैं। यहाँ आप देखेंगे तो मेरे पास डब मौजूद है, डायमंड पाइट डब। डायमंड पाइट डब की जो हम डिमांड कर रहे हैं वो 13,500 रुपये की हम डिमांड कर रहे हैं। तो तैयार होते हैं पीस है। नीचे आप देखेंगे तो कॉमन डब है मेरे पास। कॉमन डब की जो हम डिमांड कर रहे हैं वो 700 रुपये की हम डिमांड कर रहे हैं। तो ये मैं बर्ड्स आज जो है आपके व्यूवर्स के लिए दिखा रहा हूँ। तो रऊफ भाई अपना नाम और कॉन्टेक्ट नंबर शेयर कर। मेरा अब्दुल नंबर मेरा 03131007 शरीफाबाद फेडरल में एरिया ब्लॉक है। अस्सलाम वालेकुम। खुद ही नाम बता रहा है, खुद ही नंबर। तो ये थी हमारी आज की वीडियो। उम्मीद करते हैं आपको वीडियो पसंद आएगी। तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को शेयर करें। तो मिलते हैं अगले संडे। अल्लाह हाफिज़।